बोलो श्री रामचंद्र भगवान की जय। रामायण मैया की जय। पवन सुत हनुमान की जय। आज की रामायण कथा की जय। सब श्रोता बंधुओं की जय। सिया शोभा है बरनहि, प्रभु आपन दशा विचार। बोले स्वच्छ मन अनुज सन, बचन समय अनुहारी। लखन सिया रामचंद्र की जय। उमापति महादेव की जय। पवन सुत हनुमान की जय। इस प्रकार हृदय में सीता जी की शोभा का वर्णन करके और अपनी दशाओं को विचार कर श्री रामचंद्र जी पवित्र मन से अपने छोटे भाई लक्ष्मण से समय अनुकूल वचन बोले। तात जनक तन्याय सोई, धनुष जग जहि कारण होई। पूजन गौरी सखी ले आई, करत प्रकाशु फेरे फुलवाई। हे तात, यह वही जनक की कन्या है जिसके लिए धनुष यज्ञ हो रहा है। सखियां इसे गौरी पूजन के लिए ले आई हैं। यह फुलवाड़ी में प्रकाश करती हुई फिर रही है। जासु बिलो कहे आलोक शोभा, सहज पुनीत मोर मन क्षोभा। सो सबु कारण जानु विधाता, फर कहीं सुबद अंग सनुभ्राता। जिनकी अलौकिक सुंदरता देखकर स्वभाव से ही पवित्र मेरा मन विक्ष हो गया है, वह सब कारण अथवा उसका सब कारण तो विधाता जाने। किंतु हे भाई सुनो, मेरे मंगलदायक दाहिने अंग फड़क रहे हैं। रघुवंश कर सहज स्वभाव, मन कुपंज पंगो धड़क न काऊ। मोह अतिशय प्रीत मन केरी, जही सपनेहु पर नाही नहेरी। रघुवंशियों का यह सहज जन्मगत स्वभाव है कि उनका मन सभी कुमार्ग पर पैर नहीं रखता। मुझे तो अपने मन का अत्यंत ही विश्वास है कि जिसने जगत की कौन कहे स्वप्न में भी पराई स्त्री पर दृष्टि नहीं डाली है। जिनके लगा है नारे पुरन पीढ़ी, नाही पावह पर त्रिय मनु ढीठी। मंगल हलहि न जिनके नाही, ते नर बर थोरे जग माही। रण में शत्रु जिनकी पीठ नहीं देख पाते, अर्थात जो लड़ाई के मैदान से भागते नहीं हैं। पराई स्त्रियां जिनके मन और दृष्टि को नहीं खींच पाती हैं, और भिखारी जिनके यहाँ से नहीं पाते, खाली हाथ नहीं लौटते, ऐसे श्रेष्ठ पुरुष संसार में थोड़े हैं। करत बत कही मनोज अनुज सन, मन सिया रूप लुभान। मुख सरोज मकरंद छवि, करह मधुप वो पान। लखन सिया रामचंद्र की जय। उमापति महादेव की जय। पवन सुत हनुमान की जय। यूं श्री राम जी के छोटे भाई से बात कर रहे हैं, पर मन सीता जी के रूप में लुभाया हुआ है। उनके मुख रूपी कमलों में छवि रूपी मकरंद रस को भारी की तरह पी रहा है। चितवत चकित चहो दश सीता, कहे गए निप किशोर मनु चिंता। जहाँ बिलोक मृग शावक नैनी,
जनु तह बरस कमल शैनी। सीता जी की चकित होकर चारों ओर देख रही हैं। मन इस बात की चिंता कर रहा है कि राजकुमार कहाँ चले गए। बाल मृग नयनी, मृग के छोने की सी आंख वाली सीता जी जहाँ दृष्टि डालती हैं वहां मानो श्वेत कमलों की कतार बरस जाती है। लता लोट सब सखयन लखाई, श्यामल गौर किशोर सुहाए। देखी रूप लोचन ललचाने, हर्ष जनों निज निधि पहचाने। तब सखियों ने लता की ओट में सुंदर श्याम और गौर कुमारों को दिखलाया, जिसके रूप को देखकर नेत्र ललचा उठे। वे ऐसे प्रसन्न हुई मानो उन्होंने अपना खजाना पहचान लिया हो। थके नयन रघुपति छवि देखे, पलकनु पर हरि निवेशे। अधिक स्नेह देव भय भोरी, शरद सस्नेह जनु तिबत चकोरी। श्री रघुनाथ जी छवि देखकर नेत्र थकित शिथिल निथल हो गए। पलकों ने भी गिरना छोड़ दिया। अधिक स्नेह के कारण शरीर बेहल बेकाबू हो गया, मानो शरद ऋतु के चंद्रमा को चकोरी बसुद्ध बेशुद्ध हो देख रही हो। लोचन मग राम और आनी, दीन पलक कपाट शयानी। जब सिया सखेहन प्रेम बस जानी, कहीं न सखेहन कछु मनु सकुचानी। नेत्रों के रास्ते श्री राम जी को हृदय में लाकर चतुर्श्रोमणी श्री जानकी जी ने पलकों को किबाड़ लगा दिए, अर्थात नेत्र मूंद कर उनका ध्यान करने लगी। जब सखियों ने सीता जी को प्रेम के बस जाना तब वे मन में सकुचा गई, कुछ कह ना सकती थी। लता भवन ते प्रकट भे, तही अवसर दो भाई। निकषे जगु जुग विमल विधो, जलद पटल बिख गाई। लखन सिया राम चंद्र की जय, उमापति महादेव की जय, पवन सुत हनुमान की जय। उसी समय दोनों लता मंडप कुंज में से प्रकट हुए, मानो दो निर्मल चंद्रमा बादलों की पर्दों को हटाकर निकले हों। शोभा सेभ सुभग दो वीरा, नील पीत जल जाभ शरीरा। मोर पंख सिर शोभत नीके, गुच्छ बीच बिच कुसुम कली के। दोनों सुंदर भाई शोभा की सीमा है। उनके शरीर की आभा नीले और पीले कमल की सी है। सिर पर सुंदर मोर पंख सुशोभित है। उनके बीच बीच में फूलों की कलियों के गुच्छे लगे हैं। भाल तिलक श्रम बिंदु सुहाए, सिरभण सुभग भूषण छवि छाए। प्रकट भ्रकुटी कच घूगर वारे, नव सरोज लोचन रतुनारे। माथे पर तिलक और पसीने की बूंदें शोभायमान है। कानों में सुंदर भूषणों की छवि छाई है। टेढ़ी नाभें और घुंघराले बाल हैं। नए लाल कमल के समान रत्नारे लाल नेत्र हैं। चारु चिबुक नासिका कपोला, हास विलास लेत मनुमोला।
मुख छवि कही न जाए मोह पावे, जो बिलो कह बहु काम लजाहे। और ठोंडी नाक और गाल बड़े सुंदर हैं और हंसी की शोभा मानो मोल लिए लेती है। मुख की छवि तो मुझसे कही ही नहीं जाती है, जिसे देखकर बहुत से कामदेव लजा जाते हैं। और मणिमाल काम्भु कलगीवा, काम कलभ कर भुज बल शिवा। सुमन समेत बाम कर दोना, शावर कुंवर सखी सुठिलोना। वृक्ष स्थल पर मणियों की माला है, शंकर के सदृढ़ सुंदर गला है, कामदेव के हाथों के बच्चे की सुरीली समान उतार चढ़ाव वाली एवं कोमल भुजाएं हैं। जो बाल की सीमा है उसके बाएं हाथ में फूलों सहित दोना है। हे सखी, वह सांवला कुंवर तो बहुत ही सलोना है। के हरि कटी पट प्रीत धर, सुषमाशील निधान। देख भानुकूल भूषण नहीं, बिसरह सखियन अपान। लखन सिय रामचंद्र की जय, उमापति महादेव की जय, पवन सुत हनुमान की जय। सहकी सी पतली लचीली कमर वाले पीताम्बर धारण किए हुए, शोभा और शील के भंडार सूर्यकुल के भूषण श्री रामचंद्र जी को देखकर सखियां अपने मन को भूल गई हैं। बोलो श्री रामचंद्र भगवान की जय, श्री रामायण मैया की जय।